Hello, all my dear viewers. Very warm welcome in my YouTube channel, English Junction by JJ. Today I am going to explain you class 6th, 4th chapter. This chapter is an extract from a Plane Spotting by James Bean. In this chapter, you want to read about a story of a 13-year-old girl whose name is Asai Kant. How she saved the life of 400 people traveling on a flight. If you understand the explanation of my video, please like, subscribe, share and do comment in a comment box. And if you want the explanation of further chapter of this book, English Junction by Orient Black Swan Publication, then you have to click on the I button mentioned in a right top corner. Plane Spotting. This chapter is an extract from Plane Spotting by James Bean. Here, Plane Spotting means, what do you understand by plane spotting? So, the simple meaning of a plane spotting is tracking the movement of aircraft. So, the first line of this chapter is, I'm just scrolling the page. So, the first line is, it was a 6:45 in the evening. Means here they are talking about a evening time, means शाम का समय है, 6:45 हो रहा है evening का. The sun was going down and the lights of a Sydney airport were being switched on. Means here in this paragraph there is an explanation of a situations, means there is a evening time as mentioned, 6:45 time is mentioned. तो 6:45 evening का समय हो रहा है and the sun was going down, means सूरज ढल रहा है. And the light of a Sydney airport was being switched on. Means अब शाम हो चुकी है इसलिए Sydney airport के जो lights हैं वो on हो चुके हैं. ये कहाँ की बात हो रही है? ये Sydney airport की बात हो रही है जहाँ पर Sai Kant was sitting in the park next to the airport. Sai Kant is the name of a girl. She was just sitting. कहाँ बैठी है वो? Park के ही side में, park के बगल में जो airport है. पार्क नेक्स्ट टू द एयरपोर्ट, एयरपोर्ट के बगल में जो पार्क है उसी पार्क में Sai Kant जो है एक गर्ल है वो है. शाई वॉज अ 13 ईयर ओल्ड, मीन्स शाई की एज मैंशन की है, वो 13 ईयर्स ओल्ड लड़की है, 13 साल की लड़की है. सी लव्ड, उसे क्या अच्छा लगता है? वॉचिंग अ प्लेन्स, प्लेन्स को देखना, और उसका सपना है गेटिंग ऑन वन समडे, मीन्स हवाई यात्रा करना उसका सपना है, एक दिन प्लेन में बैठना उसका सपना है. Sai often rode her bicycle on the road near the airport and watched plane take off and land. Sai mostly क्या करती थी? जो अपनी bicycle थी, जो cycle थी, वो कहाँ road, मतलब कि run कराती थी, कहाँ दौड़ाती थी, cycle कहाँ चलाती थी? जो airport के पास में जो road रहता, road है, उस airport के पास वाले road पे जो है अपनी साइकिल चलाती थी, और वो देखा करती थी planes को टेक ऑफ और लैंड करते हुए. She sometimes carries a camera with her and took a pictures. Sometimes she carries camera. कभी कभी वो अपने साथ cameras भी wear करती थी. कभी उसे कुछ pictures अच्छी लगी तो वो pictures click भी कर लिया करती थी. She knew all the planes and all the airlines and all the flights. और उसे सब कुछ पता था कौन सी plane कब आती है, कौन सी airline है, कौन सी flight कब जाएगी. Because वो mostly उसी area पे daily उसका आना जाना था, वहाँ साइकिल चलाती, उसे सब कुछ, उसे बहुत इंटरेस्ट था, इट मीन्स प्लेन्स के बारे में, तो वो बहुत कुछ जानती थी प्लेन्स के बारे में, एयरलाइंस के बारे में और फ्लाइट्स के बारे में से. आई विल वॉच अनदर प्लेन टेक ऑफ एंड देन लीव, साई टोल हरसेल्फ. साई जो लड़की है वो क्या खुद को बताती है कि मैं बस एक प्लेन और टेक ऑफ करते हुए देखूंगी और फिर मैं यहाँ से चली जाऊंगी, क्योंकि ऑलरेडी ये शाम का समय है, इवनिंग का समय है, तो रात हो रही है. दैट्स वाई सी डिसाइडेड, वो क्या डिसाइड करती है कि एक प्लेन और देखूंगी और फिर मैं यहाँ से चली जाऊंगी. फर्दर इन नेक्स्ट पेज इज अ प्लेन वॉज कमिंग डाउन द रनवे. इट वॉज अ फ्लाइट टू बैंकॉक. अ प्लेन वॉज कमिंग डाउन द रनवे. रनवे पे एक प्लेन आती है, वो कहाँ की फ्लाइट रहती है? बैंकॉक की फ्लाइट रहती है. द प्लेन टुक ऑफ विथ अ रोर. प्लेन टुक ऑफ मतलब कि प्लेन जो है
उड़ जाती है एक रोर, एक बहुत ज़्यादा आवाज़ के साथ प्लेन उड़ जाती है। सडनली साई सॉ समथिंग फॉल फ्रॉम द प्लेन, अचानक से, सडनली मीन्स अचानक से साई जो है वो देखती है कुछ गिरा, कुछ तो गिरा उस प्लेन में से। इट लैंडेड नियर सम ट्रीज़ एंड ब्रशेस, और वो कहाँ जाकर गिरा, कुछ जो ट्रीज़ है एयरपोर्ट एरिया के साइड में जो ट्रीज़ है, ब्रशेस मीन्स और झाड़ियाँ, उन झाड़ियों में जाके कुछ तो गिरा उस प्लेन में से। व्हाट्स दैट, क्या हो सकता है, शी क्राइड, क्राइड मीन्स शी वॉन्टेड टू नो वॉट इज़ दिस, वो जानना चाहती थी कि क्या है, इज इट अ पार्ट ऑफ अ पार्ट ऑफ द प्लेन, क्या ये उसी प्लेन का कोई पार्ट तो नहीं है। साई रैन टू द स्पॉट बट शी हैड टू स्टॉप व्हेन शी केम टू द हाई फेंस, वो दौड़ती है उस ओर जहाँ पर वो पार्ट गिरा रहता है, प्लेन से कुछ गिरा रहता है उसे फाइंड आउट करने के लिए वो दौड़ती है, लेकिन वो कहाँ जाकर रुक जाती है, यू कैन सी इन अ पिक्चर्स ऑल्सो। फेंस, फेंस मतलब कि एक दीवार, एक बाउंड्री की जैसे बनाया जाता है कि ये अब यहाँ से एयरपोर्ट का एरिया स्टार्ट हो रहा है, बहुत ऊंची ऊंची हाई फेंस रहती है, दीवार के जैसे रहती है, तो वहाँ वो रुक जाती है। देयर वॉज अ साइन बोर्ड ऑन इट, और वहाँ पर एक साइन बोर्ड भी रहता है। साइन बोर्ड मतलब कि आपको कुछ वार्निंग देना हो, कहीं रोड में भी आप देखते हो कुछ बोर्ड लिखा रहता है, उस पर कुछ वार्निंग रहता है कि डोंट गो दैट, देयर इज अ डेंजर, दैट टाइप ऑफ बोर्ड वी कैन से इट इज़ अ साइन बोर्ड विच सेड एयरपोर्ट कीप आउट। तो उस बोर्ड पर, साइन बोर्ड पर क्या लिखा रहता है, मेंशन रहता है कि एयरपोर्ट है, यहाँ से दूर रहिए। सी लुक्ड थ्रू द फेंस एंड इन टू द ब्रशेस, वो वहीं से फेंस के पास से ही, बाहर से ही वो देखती है उसी झाड़ियों में। इट वॉज अ क्वाइट डार्क, क्योंकि अब अंधेरा हो चुका रहता है ऑलरेडी, जब चैप्टर स्टार्ट हुआ था वो तभी मेंशन था कि 6:45 है, तो अब और टाइम बीत चुका है इसलिए और अंधेरा हो चुका है। सी गुड नॉट सी नथिंग वेरी क्लियरली, अब उसे कुछ, वो ढंग से कुछ देख नहीं पा रही थी क्योंकि ऑलरेडी अंधेरा हो चुका था। सी नोटिस द समथिंग, लेकिन वो कुछ नोटिस करती है ग्राउंड पे, ऑन द ग्राउंड। शी पुल्ड आउट हर कैमरा फ्रॉम हर बैग एंड टुक ए पिक्चर ऑफ इट थ्रू द फेंस। So, तो क्या करती है, वो मोस्टली अपने साथ कैमरा कैरी करती थी, तो वो फेंस जो दीवार है जहाँ पे रुक, जिसके आगे वो नहीं आ पाती है, तो फेंस के पास से ही खड़े होके अपना कैमरा, बैग में से कैमरा निकालती है और वहीं से पिक्चर जो है क्लिक कर लेती है, क्योंकि वहाँ काफ़ी अंधेरा हो चुका रहता है, शाम का वक्त रहता और डार्कनेस बढ़ते जाता है, तो उसे क्लियरली दिखता नहीं है, बट कैमरे में वो पिक्चर क्लिक होती है, क्योंकि कैमरे में ऑलरेडी वी हैव फ्लैश लाइट्स देयर, बिकॉज ऑफ दैट फ्लैश लाइट वो क्लिक हो जाता है। एज सून एज शी डिड सो शी हर्ड ए साउंड, तभी वो जब क्लिक करती है जल्दी जल्दी फटाफट, जब वो निकाल के क्लिक करती है, तो उसे एक आवाज़, हर्ड ए शाउट मीन्स एक किसी के चिल्लाने की आवाज़ सुनती है। क्या, हे व्हाट आर यू डूइंग हियर, कोई उससे पूछता है तुम यहाँ क्या कर रही हो। अ गार्ड, कौन था वो, अ गार्ड था, जो कि एयरपोर्ट एरिया में मोस्टली गार्ड्स रहते हैं, वो गार्ड्स आके पूछता है तुम यहाँ क्या कर रही हो। कम आउट फ्रॉम बिहाइंड द ट्रीज एंड वॉक अप टू द फेंस, व्हाट आर यू डूइंग नियर दिस फेंसेस, मतलब गार्ड कहता है कि केम आउट फ्रॉम बिहाइंड द ट्रीज, ट्रीज के पीछे से बाहर आओ और यहाँ से जाओ, और तुम यहाँ फेंस के पास क्या कर रही हो। साई पॉइंटेड थ्रू द फेंस, देयर इज समथिंग इन देयर, साई जो है वहाँ पॉइंट आउट करते हुए फेंस के जहाँ पे, जिस एरिया में वो पार्ट गिरा रहता है, कुछ गिरा रहता है, वहाँ पे पॉइंट आउट करते हुए, मतलब उस ओर दिखाते हुए कहती है कि वहाँ पे कुछ तो है, देयर समथिंग इन देयर, वहाँ उन झाड़ियों में कुछ तो है। यस देयर इज एन एयरपोर्ट इन देयर, हाँ मुझे पता है, गार्ड क्या कहता है, हाँ हाँ मुझे पता है वहाँ पर एयरपोर्ट है। इंटरप्टेड द गार्ड, गार्ड उसको, उसकी बात को काटते हुए, वहीं पर रोकते हुए बोलता है कि हाँ मुझे पता है वहाँ एयरपोर्ट है, एंड इट्स नॉट अ प्लेस फॉर अ चिल्ड्रेन टू प्ले, और ये बच्चों के खेलने की जगह नहीं है, प्लीज़ गो अवे, और यहाँ से प्लीज़ जाओ। उसकी बात ही नहीं सुनता वो गार्ड, और उसे कहता है प्लीज़ जाओ, ये बच्चों के खेलने की जगह नहीं है। आई एम नॉट अ प्लेइंग, शाई ट्राई टू एक्सप्लेन समथिंग, साई जो रहती है साई कैन, वो उसको, गार्ड को एक्सप्लेन करने की कोशिश करती है कि मैं यहाँ पे खेल नहीं रही थी, समथिंग, मतलब वो उसे बोलने ही नहीं देता है गार्ड। बट द गार्ड पेड नो हीड्स, हियर द वर्ड इज पेड नो हीट, मतलब कि जब आपकी बात सुनने के लिए आपके सामने जो भी इंसान है वो एग्री ही नहीं हो, डिड नॉट लिसन टू, मीन्स वो आपकी बातें सुनना ही नहीं चाहता हो, दैट्स अ मीनिंग ऑफ पेड नो हीट। तो गार्ड उसकी बातें सुनना ही नहीं चाहता था, वो क्या है, इंपॉर्टेंट बात है या बेकार की बात है, कुछ भी हो, बस उसे सुनना ही नहीं है। ये सिंपली वेव्ड, वेव्ड मीन्स अपना हाथ लहराते हुए, मीन्स हाथ हिलाते हुए कहता है, इज हैंड आस्किंग साई टू लीव, कि बस जाओ यहाँ से, मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी, आई डोंट वॉन्ट टू हियर यू, जस्ट यू गो फ्रॉम हियर, मीन्स उसे कहता है बस यहाँ से जाओ, इज़ नॉट रेडी टू लिसन अ साई। साई स्लोली गॉट
ऑन हर बाइसाइकिल एंड रोड होम। वो थोड़ी दुखी हो जाती है, वो धीरे धीरे अपने बाइसाइकिल की ओर जाती है और अपने घर की ओर निकल जाती है। व्हाट वॉज दैट थिंग ऑन द ग्राउंड, और वो सोचती रहती है रास्ते पर आखिर क्या हो सकता है, वो चीज़ क्या था, वॉज इट अ पार्ट ऑफ अ प्लेन, क्या वो प्लेन का पार्ट था। आई शुड डू समथिंग, मुझे कुछ करना चाहिए, बट वॉट कैन आई डू, लेकिन मैं कर ही क्या सकती हूँ। शी कैप्ट थिंकिंग, वो लगातार इसी बारे में सोचती जा रही थी। इट वॉज ऑलमोस्ट 7:30, अब रात के शाम के 7:30 बज चुके हैं व्हेन शी रीच्ड होम। वो 7:30 पे पीएम पे घर पहुँच गई है। साई रैन टू हर रूम। वो घर पहुँचते ही फटाफट अपने रूम में जाती है एंड स्टडी द फोटोग्राफ शी हैड टेकन, और जो फोटोग्राफ्स उसमें उसने लिया था अपने कैमरे में, फटाफट उस फोटोग्राफ को निकाल कर देखने लगती है। इट वॉज अ ग्रे पीस ऑफ मेटल, ये तो किसी मेटल का ग्रे पीस है। नाउ इन द नेक्स्ट पेज शी देन रेज्ड टू द बुक सेल्फ। रेज्ड मतलब कि वो भागती है कहाँ पे, अपने बुक शेल्फ की ओर भागती है जहाँ पे उसने सारी बुक्स रखती है। एंड पुल आउट अ बुक, और उसमें से एक बुक निकालती है। दैट बुक नेम इज अ प्लेन्स ऑफ टुडे, उस बुक का नाम रहता है प्लेन्स ऑफ टुडे। शी क्विकली टर्न द पेजेस टिल शी फाउंड द पिक्चर ऑफ अ बोइंग 747। बोइंग 47 इज अ प्लेन नेम वॉज मच सिमिलर टू द प्लेन हु टेक ऑफ, उस प्लेन से जो प्लेन टेक ऑफ हुआ था इसमें से मेटल का पार्ट गिरा था। तो ये बोइंग 747, ये जो प्लेन का नाम यहाँ मेंशन है, ये बिल्कुल सिमिलर प्लेन था, विच वॉज अ सिमिलर टू द प्लेन विच हैड टेकन ऑफ फॉर अ बैंकॉक, जो प्लेन बैंकॉक के लिए उड़ा था उस प्लेन से ये बोइंग 747 प्लेन बिल्कुल सिमिलर था। वेयर इज़ दैट थिंग वॉट इट इज़। तो साइन कैंड लगातार इसी बात में सोचती रहती कि वो चीज़ क्या था, मेटल का क्या था। आई हैव टू फाइंड आउट वॉट इट इज़, और मुझे किसी भी तरह ये पता लगाना ही होगा। ये सारी बातें वो खुद से कर रही है। शी सेड टू हरसेल्फ, मतलब वो खुद से बातें कर रही है कि मुझे पता लगाना ही होगा कि वो क्या था, क्या चीज़ था। एज शी पोर्ड ओवर द बुक, पोर्ड मतलब होता है पोर्ड ओवर, मतलब पूरी तरह उसमें डूब जाना, बुक में डूब जाना मतलब आपका फुल कॉन्सेंट्रेशन उस बुक में ही है, पढ़ने में आप पूरी तरह से उसमें लीन हो चुके हो बुक को पढ़ने में। देन शी फाउंड इट, तभी उसे क्या मिलता है, द ग्रे थिंग वॉज अ पार्ट ऑफ ए 747 लैंडिंग गियर। ये जो ग्रे मेटल का पार्ट था वो क्या था, जो प्लेन बोइंग 747 था उसका लैंडिंग गियर था, अ पार्ट ऑफ अ लैंडिंग गियर। शाई वॉज शॉक्ड, वो शाई कैंड पूरी तरह से शॉक्ड हो जाती है। द लैंडिंग गियर ब्रिंग द व्हील डाउन, द प्लेन नीड्स इट्स व्हील टू लैंड, द प्लेन इज इन डेंजर, अबाउट 400 पीपल्स आर इन अ डेंजर, वॉट कैन आई डू टू हेल्प। मीन्स साई क्या कह रही है कि लैंडिंग गियर एक ऐसा पार्ट है प्लेन का जिसकी मदद से जो प्लेन की व्हील्स होती हैं वो नीचे आती हैं लैंड पे, और प्लेन लैंड करता है, और अगर लैंडिंग गियर ही नहीं है तो मे बी ये प्लेन बहुत बड़े खतरे में है, क्योंकि इस प्लेन में लगभग 400 आदमी जो हैं वो सफ़र कर रहे हैं, ये बहुत बड़ी दुर्घटना हो सकती है, इसलिए उसे कुछ तो करना होगा इस प्लेन को बचाने के लिए। नाउ शी व्हाट शी डिड इट फर्दर, शी ट्राइड टू थिंक कामली, अब वो शांत अपना दिमाग शांत करके सोचने की कोशिश करती है क्या कर सकती है। हर पेरेंट हैड गॉन आउट, उसके पेरेंट्स भी नहीं है घर पे, हर ब्रदर वॉज इन हिज रूम डूइंग हिज होमवर्क, उसका भाई घर पर है जो कि अपने कमरे में बैठ के होमवर्क कर रहा है। साई लुक एट द क्लॉक ऑन द टेबल, साई के कमरे में जो टेबल रहता है उस पर जो क्लॉक रहता है वो उसमें देखती है। इट वॉज ऑलमोस्ट 9:00, अब 9 बज चुके हैं रात के। द फ्लाइट टाइम फ्रॉम सिडनी टू बैंकॉक वॉज अ बिट मोर देन 9 and a half hour, दिस मीन्स दैट द प्लेन वॉज गोइंग टू लैंड इन अ लेस देन 7 hours। मीन्स वो अपने घर अपने टेबल पे रखे वॉच को देखती है और उसे आइडिया हो जाता है कि जो प्लेन बैंकॉक के लिए उड़ा है उसे पहुंचने में 9 and a half hour लगता है, और अभी उसके पास लेस देन 7 hours बचा है उस प्लेन को बचाने के लिए, मीन्स उस प्लेन को लैंडिंग होने में। आई हैव टू कॉल एयरपोर्ट नाउ, साई डिसाइडेड, साई जो है क्या डिसाइड करती है कि उसे अभी तुरंत ही एयरपोर्ट में कॉल करना होगा। सी फाउंड द नंबर्स एंड कॉल द एयरपोर्ट, वो नंबर ढूंढती है और एयरपोर्ट में कॉल लगाती है, तभी क्या होता है, एंड देन एन ऑपरेटर्स आंसर्स, जो ऑपरेटर्स कहते हैं जो
रिसीव करता है कॉल किसी बड़ी कंपनी में या समवन हु आंसर्स द टेलीफोन इन अ बिग प्लेस एंड कनेक्ट द कॉलर टू द राइट पर्सन इन अ बिग प्लेस वी कैन से इन अ बिग कंपनीज वी ऑलवेज पुट द ऑपरेटर्स बड़े बड़े जगहों पे ऑपरेटर रखते हैं जो कि फ़ोन कॉल सिर्फ फ़ोन कॉल अटेंड करने के लिए होते हैं तो वो एयरपोर्ट अथॉरिटी में फ़ोन करती है और ऑपरेटर जो है आंसर कहते थे थैंक यू फॉर कॉलिंग सिडनी एयरपोर्ट कैन आई हेल्प यू आपको सिडनी एयरपोर्ट में कॉल करने के लिए धन्यवाद मैं आपकी किस तरह हेल्प कर सकती हूँ येस येस दिस इज़ इम्पॉर्टेंट दिस इज़ अ प्लेन इन डेंजर देयर इज़ अ प्लेन इन डेंजर कहती हाँ हाँ ये बहुत ज़रूरी है एक प्लेन बहुत खतरे में है द वुमेन डिड नॉट स्पीक फॉर सम टाइम जो भी ऑपरेटर रहती है वो एक लेडीज़ रहती है वो थोड़ी देर के लिए चुप हो जाती है हु इज़ दिस उसके बाद वो क्या पूछती है हु इज़ दिस कौन है आप कौन हैं सी आस्क्ड आफ्टर अ लॉन्ग पॉज वो काफ़ी देर रुकने के बाद क्या पूछती है हु इज़ दिस देन साई रिप्लाई माई नेम इज़ अ साई कैंट एंड हाउ ओल्ड यू आर फिर वो पूछती है तुम कितने साल की हो साई कैंट साई कैंट आई एम 13 वो बताती है कि मैं 13 ईयर्स ओल्ड हूँ आफ्टरवर्स नेक्स्ट पेजेस यू आर 13 एंड देयर इज़ अ प्लेन इन डेंजर इज़ देयर मतलब कहीं तुम 13 साल के हो तुमको पता है कि तुम मतलब प्लेन डेंजर में है नाउ यू लिसन टू मी अब तुम मेरी बात सुनो वी डोंट लाइक गेटिंग अ सिली कॉल्स फ्रॉम चिल्ड्रेन इट्स नॉट अ गेम ओके वो क्या कहती है कि मुझे बच्चों के द्वारा इस तरह मजाक वाले कॉल लेना बिल्कुल पसंद नहीं है हमें पसंद नहीं है और ये कोई गेम नहीं है ओके डोंट मेक अ कॉल्स टू द एयरपोर्ट अबाउट अ प्लेन इन अ डेंजर अभी एयरपोर्ट पे कॉल मत करना ये कहने के लिए कि कोई प्लेन डेंजर में है यू हैव टू लिसन टू मी नो द साइकेन क्या कहती है यू हैव टू लिसन मी मतलब आपको मेरी बात सुनना ही पड़ेगा नो इस दिस इज़ नॉट अ गेम ये कोई गेम नहीं है ये कोई खेल नहीं है ओ नो वेल्ड साइन मीन्स होता है यहाँ पे क्राइड लाउडली वो साई जो है रोने लगती है द वुमेन हैड हैंग अप मतलब कि उसने जो है कॉल जो है डिस्कनेक्ट कर दिया शी जस्ट पुट द फोन डाउन दैट ऑपरेटर इन एयरपोर्ट शी जस्ट पुट द फोन डाउन उसने फ़ोन को रख दिया मतलब फ़ोन डिस्कनेक्ट कर दिया साई कॉल द एयरपोर्ट अगेन साई जो है फिर से एयरपोर्ट में कॉल करती है दिस टाइम सी एक्सप्लेन एवरीथिंग टू द ऑपरेटर इस बार वो ऑपरेटर को सारी चीज़ें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करती है सी क्विकली पुट साई ऑन टू अ सीनियर ऑफिसर ऑपरेटर भी उसकी बात को समझती है और फटाफट उसकी कॉल जो है ट्रांसफ़र करती है सीनियर ऑफिसर्स को द ऑफिशियल्स लिसन इंटेंटली टू साइज स्टोरी इंटेंटली मतलब होता है जब हम किसी बात को काफ़ी ग्रेट अटेंशन के साथ सुनते हैं तो ऑफिशियल साई कैन की बात को काफ़ी अटेंशन के साथ सुन रहे थे आफ्टरवर्ड आई कैन सेंड यू द पिक्चर बाई ई मेल राइट नाउ एडेड साई एट द एंड तभी साई कैन जो है कहती है एंड में अपनी सारी स्टोरी जो भी उसकी बात रहती है इम्पॉर्टेंट उस सारी बात के बाद एंड में वो एडेड मतलब कि एंड में जोड़ती है कि मैं जो पिक्चर्स मैंने क्लिक किया हुआ है वो मैं आपको ईमेल के थ्रू सेंड करती हूँ यस इट इज़ इंडीड ए पार्ट ऑफ अ लैंडिंग गियर आफ्टर मतलब वो जो ईमेल मिलने के बाद वो ऑफिसर्स लोग जो हैं वो कहते हैं हाँ ये तो बहुत इंपॉर्टेंट इंडीड मतलब कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है लैंडिंग गियर का एग्रीड द ऑफिसर्स आफ्टर ही हैड चेक द पिक्चर मीन्स ऑफिसर्स जो हैं उसका ईमेल चेक करने के बाद उस पिक्चर को चेक करने के बाद वो इस बात पे सहमत हो जाते हैं एग्री हो जाते हैं कि हाँ ये तो लैंडिंग गियर का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है दैट प्लेन इज़ इन ए डेंजर वो प्लेन सच में डेंजर में है वी नीड टू टॉक टू द एयरलाइन एंड दे नीड टू टॉक टू द पायलट तभी वो ऑफिसर्स कहते हैं हमें जल्दी ही एयरलाइन से बात करना होगा और उन्हें जो है उस प्लेन के पायलट से बात करना होगा कैन यू डू समथिंग सर आज साई होपफुली साई कैन जो है बहुत ही आशा के साथ पूछती है सर आप कुछ कर सकते हैं इस मैटर में यस यस आई कैन ही आंसर वो कहते हैं हाँ हाँ बिल्कुल जवाब देते हैं गिव मी योर नंबर वो साई कैन से उसका नंबर मांगते हैं वी विल कॉल यू वंस द प्लेन लैंड एक बार प्लेन लैंड हो जाएगी देन हम आपको कॉल करके इन्फॉर्म कर देंगे डैट नाइट साई कुड नॉट स्लीप प्रॉपरली उस रात साई कैन बिल्कुल अच्छे से सो नहीं पाती क्योंकि उसे इसी बात का डर लगा रहता है कि वो प्लेन का क्या होगा अर्ली इन द नेक्स्ट मॉर्निंग उस अगली सुबह जल्दी ही
सुबह सुबह ही शी रश्ड टू स्विच ऑन द टेलीफोन, वो भागती है, रश्ड मतलब कि वो हड़बड़ी में रहती है, किस चीज़ की हड़बड़ी में, टेलीफोन टेलीविज़न को ऑन करने में, क्योंकि हमें देश दुनिया की जो भी न्यूज़ होती है वो हमें कहाँ मिलती है, टेलीविज़न के थ्रू ही मिलती है, इसलिए साई जो है वो भागती है फटाफट टीवी ऑन करने के लिए, साई टेलीविज़न ऑन करने के लिए, शी वाज़ एनशियस टू नो अबाउट द सेफ्टी ऑफ द प्लेन, वो बहुत ही ज़्यादा मतलब उसको जानने की इच्छा रहती है कि उस प्लेन का हुआ क्या आखिर। एज़ ही लिसन देर वॉज अ रिपोर्ट अबाउट हाउ अ गर्ल इन अ सिडनी, तो वहाँ पे न्यूज़ में एक रिपोर्ट रहती है कि एक गर्ल है जो कि सिडनी में है, ऑस्ट्रेलिया हैड सेव्ड अ प्लेन, और ऑस्ट्रेलिया में वो प्लेन को सेव कर लिया गया है, उस प्लेन का क्या नाम रहता है, पैन पैसिफिक फ्लाइट 401 वॉज सेफली ऑन द ग्राउंड, जो प्लेन से मेटल प्लाट गिरा रहता है वो प्लेन का नाम रहता है पैन पैसिफिक फ्लाइट 401, वो सेफली जमीन पर लैंड करवा लिया गया है, द प्लेन हैड मेड एन इमरजेंसी लैंडिंग एंड ऑल द पैसेंजर्स वर सेफ, साई ब्रेथ अ बिग साइन ऑफ रिलीफ। मीन्स ये न्यूज़ सुनती है साई कि प्लेन को जो है सेफली पैन स्पेसिफिक फ्लाइट 401 को सेफली ग्राउंड पे सेफ लैंड करवा लिया गया है, एंड उसमें एक इमरजेंसी लैंडिंग कह के लैंड करवाया गया है ऑस्ट्रेलिया में, और सारे पैसेंजर सेफ हैं। ये बातें सुनकर साई एक लंबी सांस लेती है, मीन्स यहाँ पे साइन ऑफ रिलीफ, मतलब कि जब कभी हम किसी चीज़ को बहुत टेंशन में रहते हैं किसी बात को, और हमें जब कहीं से गुड न्यूज़ मिलती तो हम एक लंबी सांस लेते हैं ना, हाँ रिलीफ मतलब थैंक्स टू गॉड, हम गॉड को थैंक्स कहते हैं, वैसा मतलब उसे रिलैक्स महसूस होता है ये सारी बातें सुनकर। लेटर दैट मॉर्निंग अ वुमेन कॉल टू स्पीक टू साइन, उसके बाद उसी सुबह एक वुमेन एक लेडी का कॉल आता है साई के लिए, माय नेम इज़ एमिलिया नॉरिस, उसका नाम रहता है एमिलिया नॉरिस, आई एम कॉलिंग फ्रॉम अ बैंकॉक ऑफिस ऑफ अ पैन पैसिफिक एयरलाइंस, वहाँ वो कहाँ से कॉल करती है, वो बैंकॉक ऑफिस के पैन पैसिफिक एयरलाइंस, ये वही एयरलाइंस है जिसको साई कैंड ने सेफली बचाया था, एयरलाइंस से फ़ोन आता है, वी वॉन्ट टू थैंक यू फॉर हेल्पिंग अस, हम आपको थैंक यू करना चाहते हैं हमारी मदद के लिए, हमारी मदद करने के लिए, इन्फॉर्म करने के लिए, थैंक यू के लिए, आवर प्लेन इज सेफ, हमारा जो प्लेन है वो सेफ है, वी लाइक यू टू कम टू बैंकॉक, वी वॉन्ट टू फ्लाई यू देयर, कैन यू कम, वो पूछती है, हम आपको इनवाइट करना चाहते हैं, बैंकॉक में बुलाना चाहते हैं, वी वॉन्ट टू फ्लाई यू देयर, और हम आपको प्लेन में बैठा कर घुमाना चाहते हैं, क्या आप आएंगे, कैन यू कम। वेल आई हैव टू आस्क टू माई पेरेंट्स, साई कैंड कहती है कि ठीक है लेकिन मुझे एक बार अपने पेरेंट्स से पूछना पड़ेगा, एंड फर्दर सी आस्क्ड कैन माई फैमिली कम टू बैंकॉक टू, आस्क साई, साई कैंड फिर पूछती है उससे क्या मैं अपनी फैमिली के साथ बैंकॉक आ सकती हूँ, अपनी फैमिली के साथ, तो जो एमिलिया रहती है वो बोलती है डैट जो बैंकॉक पैन पैसिफिक एयरलाइंस से जो ऑपरेटर रहती है एमिलिया नॉरिस, वो कहती है येस ऑफ कोर्स दे कैन, एग्रीड एमिलिया, एमिलिया इस बात के लिए सहमति दे देती है, हाँ हाँ बिल्कुल आप आ सकती हैं अपनी फैमिली के साथ। साई स्माइल्ड, शी वॉज गोइंग टू गेट ऑन अ प्लेन एट लास्ट, और साई जो है, साई कैन जो है वो हंसती है, और फाइनली वो जो है प्लेन की यात्रा पे चली जाती है। Her dream was to go on a plane was completed. Means Sai Ken ka jo dream rehta hai, starting ke chapter mein uska dream rehta hai hawai yatra karne ka. That dream, her dream was going on a plane was completed now. So this is the explanation of your chapter plane spotting. Hope you enjoy. Thank you.